वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ यू। देखिए बॉडी फ्लूइड एंड सर्कुलेशन का ये अगला लेक्चर है, ठीक है। इसमें हम देखेंगे कि हार्ट में कौन कौन से साउंड होते हैं, उनका फंक्शन जो होता है कैसे कैसे होता है, ठीक है। सारी चीजों को डिटेल में देखना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, ठीक है। अब जब भी हम लोग डॉक्टर के वहां जाते हैं तो डॉक्टर क्या करता है, एक इंस्ट्रूमेंट लेता है, कान में लगाता है और हमारे हार्ट को क्या करता है, चेक करता है। तो एक्चुअली जो वो देखता यही है कि जो हमारे हार्ट में जो साउंड हो रहा है वो क्या एक्चुअल में वो सही है कि गलत है, या जो उसका रिदमिक है और जितना अमाउंट ऑफ ड्यूरेशन वो ले रहा है क्या वो सही है कि नहीं, उसके हिसाब से क्या करता है वो आगे का अपना जो भी प्रोसीजर है फॉलो करता है। तो देखिए यही सारे साउंड के बारे में चैप्टर इस टॉपिक में क्या करना है, पढ़ना है। तो देखिए जो हार्ट साउंड होता है, ठीक है, वो जो साउंड होता है, ठीक है, वो जब हमारे हार्ट में ब्लड फ्लो करता है तो ब्लड जो होता है प्रेशर लगाता है। तो प्रेशर लगाने की वजह से, ठीक है, जो हमारे मसल्स पे प्रेशर लगाता है, जैसे इस पे हम ऐसे मारे तो देखिए एक तरह का आवाज आया, ठीक है। जैसे इस दीवार पे अगर मारे तो दीवार पे क्या आएगा, एक तरह का आवाज आएगा। तो जो आवाज किसके थ्रू आता है, जब इसमें फोर्स लगा, फोर्स मतलब क्या आ रहा है, फोर्स पर यूनिट एरिया, मतलब प्रेशर क्रिएट हो रहा है। तो प्रेशर जो हो रहा है एक पर्टिकुलर एरिया क्रिएट हो रहा है, फोर्स एक पर्टिकुलर एरिया में लग रहा है, तो उसी को बोलते हैं हम लोग प्रेशर। तो यहाँ भी क्या लगता है, प्रेशर लगता है, और वो उस प्रेशर वजह से एक आवाज बनती है जिसको बोलते हैं हम लोग हार्ट का साउंड। तो हार्ट में जो साउंड है, ठीक है, ये देख जब रिसर्च किया गया तो उसमें पाया गया कि जो हार्ट में साउंड होते हैं वो करीब 4 तरह के होते हैं। कितने तरह के होते हैं, 4 तरह के। S1 साउंड, S2 साउंड, S3 साउंड, S4 साउंड। कितने का साउंड होगा, S1, S2, S3 और S4। ये 4 तरह के जो साउंड होते हैं, ठीक है, वो पाया गया, ठीक है। इन S1, S2, S3 और S4 में जो S1 साउंड है और S2 साउंड है उसको नॉर्मल साउंड कहा जाता है। क्या कहा जाता है, नॉर्मल साउंड कहा जाता है। ये सब कोई सुन सकता है। ऐसे स्टेथोस्कोप लगाएंगे ना ऐसे, तो यहाँ पे लब लब ऐसा आवाज आएगा, ठीक है। तो ये जो साउंड होता है, ठीक है, इसको आराम से हम अपने जो इंस्ट्रूमेंट होता है स्टेथोस्कोप, उससे आसानी से क्या कर सकते हैं, सुन सकते हैं। लेकिन ये जो S3 और S4 वाला साउंड है इसको हम लोग सुन नहीं सकते हैं। ये नॉट ऑडिबल टू स्कोप। ये क्वेश्चन पूछा गया है, इंपॉर्टेंट है ये S3 और S4 जो साउंड है वो क्या है, ऑडिबल नहीं है स्टेथोस्कोप से, ठीक है। देखिए जो इन साउंड को जो डिटेक्ट करने का इंस्ट्रूमेंट होता है उसको बोलता है स्टेथोस्कोप। क्या बोलता है, स्टेथोस्कोप। हर जो भी बंदा डॉक्टर होता है उसके गले में क्या होता है, ये लटका रहता है, ठीक है। तो सबको हम जैसा उम्मीद करते हैं सबको इस चीज को देखा जरूर होगा, ठीक है। इसका एक दूसरा नाम है, इसको बोलते हैं फिनोकार्डियोग्राम। इसी का एक दूसरा नाम है फिनोकार्डियोग्राम। एक बार एग्जाम में आया था कि स्टेथोस्कोप का दूसरा नाम क्या है, तो इसको बोलते हैं फिनोकार्डियोग्राम। क्या बोलते हैं इसको, फिनोकार्डियोग्राम। देखिए जो स्टेथोस्कोप है उसको एक साइंटिस्ट थे जिनका नाम था लिनेक। क्या था, लिनेक। इसने स्टेथोस्कोप को इन्वेंट किया था। इनका नाम क्या था, लिनेक, ठीक है। देखिए जो ये हार्ट के साउंड 4 साउंड है उनमें बस ये जो 2 साउंड है वो हम लोग को जानना है, ठीक है। जो S3 और S4 साउंड है, ठीक है, ये हमारे आउट ऑफ सिलेबस है और इसके बारे में उतना नहीं, बस ये जानते रहिए कि S3 और S4 जो साउंड है वो क्या है, वो स्टेथोस्कोप से सुना नहीं जा सकता। ये नॉर्मल साउंड नहीं है हार्ट का, ठीक है। देखिए अब आते हैं हम लोग ओपन टॉपिक है। अब स्टार्ट करते हैं S1 साउंड। S1 साउंड का जो दूसरा नाम है वो है आपका लब साउंड। क्या नाम है, लब, LUBB, लव साउंड, ठीक है। तो ये जो है आपका लव साउंड है और ये जो होता है लाउडर साउंड होता है। जब स्टेथोस्कोप लगाएंगे तो ये जो सबसे लाउडर साउंड होगा, ठीक है, उसी को पहचानने का तरीका ये है कि सबसे लाउडर साउंड होता है, इसकी फ्रीक्वेंसी जो होती है लगभग 25 हर्ट्ज होती है। ये जो होता है लॉन्ग ड्यूरेशन, मतलब ये टाइम ज्यादा लगता है, ठीक है। ये साउंड लंबे टाइम के लिए होता है। अब लंबे टाइम 2 मिनट के लिए, मतलब कुछ पॉइंट ऑफ सेकंड के लिए कंपेरिजन किया जा रहा है। तो मतलब उसका लॉन्ग ड्यूरेशन जो होता है वो इसका ज्यादा होता है और इसके जो फ्रीक्वेंसी होती है वो 25 हर्ट्ज, मतलब बहुत कम फ्रीक्वेंसी होती है और ये लाउडर साउंड होता है, ठीक है। तो लाउडर साउंड कौन प्रोड्यूस किया, लब साउंड। इसकी फ्रीक्वेंसी कितनी हो गई, 25 हर्ट्ज। ये लॉन्ग ड्यूरेशन का है कि शॉर्ट ड्यूरेशन का है, ये है आपका लॉन्ग ड्यूरेशन का। ये सारे के सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। जो सबसे इंपॉर्टेंट साउंड से जो क्वेश्चन आता है वो पूछता है कि लव साउंड कब स्टार्ट होता है या डब साउंड कब स्टार्ट होता है। तो जो लव साउंड होता है वो वेंट्रिकुलर सिस्टोल के बिगिनिंग में
ऑप्शन में ऐसा लगेगा कि लव साउंड इज बिगिंस विद द एट द बिगिनिंग ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल, एट द एंड ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल, बिफोर द वेंट्रिकुलर सिस्टोल, ऐसा ऑप्शन दे देगा। तो ये जो की वर्ड है इस आंसर का कि जो बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल जो है ये जो है आपका क्या इंपॉर्टेंट है। तो जो लव साउंड होता है वो बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल जो होता है उसके उसी टाइम क्या होता है ये क्रिएट होता है। ठीक है, अब हम लोग देखते हैं आपका दूसरा जो साउंड है उसको बोलते हैं डब साउंड। क्या बोलते हैं? डब साउंड। ये जो होता है शॉर्टर ड्यूरेशन का होता है। कितना ड्यूरेशन का होता है? शॉर्टर ड्यूरेशन, लेकिन शार्प बहुत तेज होता है। शार्प का मतलब एकदम क्लियर सुनाई देगा। ठीक है, देखिए तो शार्प होगा, ठीक है, और फॉर शॉर्टर ड्यूरेशन, शार्प साउंड फॉर शॉर्टर ड्यूरेशन, इसको क्या बोलेंगे? डब साउंड। क्या बोलेंगे? डब साउंड। ये S2 साउंड है। इसकी जो फ्रीक्वेंसी क्या होगी? ज्यादा होगी। इसकी फ्रीक्वेंसी क्या होगी? ज्यादा होगी, करीब करीब 50 हर्ट्ज से भी ज्यादा होता है। कितना होता है? 50 हर्ट्ज से भी इसकी फ्रीक्वेंसी क्या होगी? ज्यादा होगी। ये कब क्रिएट होगा? एट द एंड ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल। ये इंपॉर्टेंट है। ये एट द एंड ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल। तो डब साउंड कब होगा? एट द एंड ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल। और लव साउंड कब होगा? एट द बिगिनिंग ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल। ठीक है, उसके बाद से देखिए एक और तरह का हार्ट में साउंड होता है। ठीक है, इसको बोलते हैं हम लोग मरमर साउंड। इसका नाम है क्या है? मरमर साउंड। ठीक है, ये जो मरमर साउंड है अगर हार्ट में आ रहा है, ठीक, बहुत धीमे धीमे आता है, स्टेथोस्कोप से सुनाई देता है, लेकिन एकदम मतलब इसकी फ्रीक्वेंसी हर एक चीज क्या होती है? अलग होती है। तो ये जो साउंड है, ठीक है, ये जो मरमर जो साउंड है, ठीक है, ये जो होता है एबनॉर्मल साउंड होता है। मतलब हमारा हार्ट में अगर कोई प्रॉब्लम है, ठीक है, तो क्या हो जाता है? ये मशीन के पार्ट में कोई प्रॉब्लम है तो आवाज करने लगता है, मतलब बेमतलब का आवाज आएगा। ठीक है, तो कुछ समझ में आता है कि हाँ मशीन के कुछ पार्ट्स में क्या दिक्कत हो गई, या साइकिल ही चला रहे हैं या बाइक चला रहे हैं तो कुछ आवाज खट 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 आता है कुछ तरह का, तो समझ जाते हैं क्या कुछ दिक्कत है। तो ये मरमर साउंड इंडिकेट करता है कि हाँ हार्ट पे कुछ प्रॉब्लम है। ठीक है, तो ये बहुत अच्छा तरीका है मेरे हार्ट के किसी भी डिफेक्ट को जानने का। तो मरमर साउंड जो होता है वो एबनॉर्मल साउंड होता है। और ये जो होता है कैसे क्रिएट होगा? इनकम्प्लीट क्लोजर ऑफ एनी डिफेक्टिव वॉल। इनकम्प्लीट क्लोजर ऑफ एनी डिफेक्टिव वॉल। अब यहाँ पे एक टर्म आ रहा है वॉल। वॉल का मतलब वही ट्राइकस्पिड वॉल, बाइकस्पिड वॉल, सेमील्यूनर वॉल। ठीक है, तो ये इन्हीं सारे वॉल की बात हो रही है। ठीक है, थिवेसियन वॉल और यूस्टेशियन वॉल, ये चार जितने भी वॉल में, ठीक है, इन सारे वॉल के होते रहते हैं। अगर इन किसी वॉल में डिफेक्शन आ जाए, ठीक है, किसी भी तरह का, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? मरमर साउंड। लेकिन देखा ये गया है, ठीक है, कि बहुत कम चांसेस होते हैं कि किसी वॉल में डिफेक्शन आ जाए। वो आपका ट्राइकस्पिड वॉल, यूस्टेशियन वॉल हो गया, चाहे परमानेंट वॉल, इन वॉल में बहुत कम डिफेक्ट आता है। ठीक है, और एक्चुअली आज मरमर साउंड जो पाया गया है, ठीक है, वो मोस्टली किस में पाया गया? मिट्रल वॉल में। किस में पाया गया? मिट्रल वॉल। मतलब मिट्रल वॉल मतलब बाइकस्पिड वॉल। बाइकस्पिड कहाँ पाया जाता है? वही कहाँ? लेफ्ट ऑरिकल और लेफ्ट वेंट्रिकल के बीच में पाया जाता है। तो ये जो मिट्रल वॉल होता है, इसी के डिफेक्ट की वजह से, ठीक है, जो है आपका क्या होता है? प्रॉब्लम क्रिएट होती है। और इस तरह के साउंड को हम लोग क्या बोलते हैं? मरमर साउंड। तो देखिए आज का ये जो टॉपिक यही था, हार्ट का साउंड। हार्ट का साउंड के बारे में हम S1, S2, S3, S4 चार साउंड पढ़ लिए, फिर से लव पढ़ लिए, डब पढ़ लिए, मरमर साउंड। ठीक है, तो ये हार्ट के कुछ साउंड थे। ठीक है, स्टेथोस्कोप के बारे में हम लोग देखे हैं, ऑडिबल क्या होता है कि नहीं, फ्रीक्वेंसी जो होती है। हाँ, ध्यान रखने वाली बात एक होगी, जो फ्रीक्वेंसी होती है वो लव साउंड की ज्यादा होती है, और डब साउंड की क्या होती है? फ्रीक्वेंसी जो होती है लव साउंड की कम होती है, और डब साउंड की क्या होती है? ज्यादा होती है। जो ड्यूरेशन होता है वो लव साउंड का ज्यादा होता है, और डब साउंड में क्या होता है? कम होता है। जो लव साउंड होता है वो एट द बिगिनिंग ऑफ वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है, और जो डब साउंड होता है वो एट द एंड ऑफ द वेंट्रिकुलर सिस्टोल होता है। ये जो पॉइंट है इसको एकदम की वर्ड है, इनको आप ध्यान में रखिएगा। ठीक है, देखिए जो अगला टॉपिक होगा वो आपका होगा लगभग ये बॉडी फ्लूइड सर्कुलेशन जो है वो खत्म हो गया। लगभग 1 से 2 लेक्चर और हैं। ठीक है, वो आपका बस मतलब जो मेन का मैकेनिज्म था वो सारा खत्म हो गया। अब अगला जो टॉपिक है वो आपका होगा ब्लड वेसल्स। अब ब्लड वेसल्स हम लोग जानेंगे, ठीक है, कि वेन क्या होता है, आर्टरी क्या होती है, उसके पूरा डिटेल स्टडी किया जाएगा, उसके अंदर कौन कौन से लेयर पाए जाते हैं, फिर से कैपिलरी क्या होता है, फिर से एक और टॉपिक है वो आपका पोर्टल सिस्टम, मतलब हार्ट से लंग्स में किडनी में ब्लड कैसे जाता है, फिर से आपका जो
एक लीवर जो लीवर है, स्टमक है, किडनी है, वो किस तरह से किस सिस्टम से जुड़ा है, तो उसको बोला था पोर्टल सिस्टम। वो आपका अगला लेक्चर होगा। तो 2 या 3 लेक्चर होगा, उसके बाद जो बॉडी फ्लूइड सर्कुलेशन वाला पार्ट है वो क्या होगा, पूरी तरीके से फिनिश्ड हो जाएगा। ठीक है, मिलते हैं तब तक नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।